कफ कफ सिरप उठाओ और पियो 1 मिनट। ऐसे नहीं, कफ 2 तरीके का होता है, एक जिसमें बलगम चेस्ट में है या गले में है, नाक में है, और एक जिसमें बलगम नहीं होता, सिर्फ इरिटेशन होती है। इसी तरह कफ सिरप इसलिए 2 तरीके के होते हैं, एक कफ को दबाने का और एक म्यूकस बलगम बाहर निकालने का। अगर आपको ड्राई कफ है तो कफ सप्रेसेंट ले सकते हैं, अगर आपके अंदर बलगम भी है तो आपको दूसरे तरीके का कफ सिरप लेना होगा, कफ एक्सपेक्टोरेंट। उसके साथ शायद आपको एंटीबायोटिक भी लेने पड़े, वो आपका डॉक्टर बताएगा। सो खांसी का सिरप ऐसे हिसाब से लीजिए।